ट्रैफिक पुलिस वालों ने गाड़ी वो लिफ्टर से उठा ली है। अब देखिए ये क्या सलूक करते हैं। तो पीस सेंटर आए हैं ज़रा मोबाइल रिपेयर कराने के लिए। तो यहाँ पे रश की इंतहा देखें कि बाइक कितनी खड़ी है। हाल रोड से ज़्यादा रश है यहाँ पे। यहाँ पे बस आपको थोड़ा सा आंखें खोल के रखनी पड़ती हैं। ये दुकानों के बाहर जो है ना, कई लोग ऐसे हैं जिनकी दुकानें नहीं हैं, मगर वो हमको आपके साथ यहाँ पे ठगी लगा लेते हैं। राजा मैंने भाई दो पेज ही लगा दिए। 4 वाला बड़ा 4 वेरिएंट वाला आपको 4 1288 में मिलेगा। 5 पेज इसकी एक पीस ये है 8200। नमाज इशा का टाइम हो गया, तो सर्दियों में दिन भी छोटे छोटे हैं। अब कल आना पड़ेगा। मतलब कि वे दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये अल्लाह जानता आपको अच्छी लगे या ना लगे। इस बार आज मैंने वीडियो बना के ये सेंड की है। ओके, अल्लाह हाफिज़।